हाल? सब बढ़िया।
चाची प्रणाम। हाँ जी हाँ जी, आप लोग ठीक है? बस मैं अच्छा चाची से आए थोड़ा। हाँ जी चलो ठीक फिर। बाकी अगर देखो एक दुकान है हाँ हम छः ठीक है। वाला भाई पहचान नहीं ना के बात कर लगे गाँव चाहे नाती नारायण कुटुंब परिवार दीदा बिल्कुल स्वास्थ्य पानी खूब ना। और आवाज सिद्धांत है दीदा तनिया तनी अनुने आल कक्षा ये कहां कौन नहीं है ये बोला को बोल को समाज बोल अच्छा बस क्या कुछ तुम्हारो यो हमारे बोला को बोल मैं तुम्हारो कमज मान लो ये कोने पे अच्छा तुम्हारे इसने दी साइड में नो को जान नहीं है क्यों ये को जान बस तो बस बोलना था और तब बियो कबर के बियो तो बोल का मेहंदी अच्छा बस वो का मेहंदी और पछा बियो अच्छा है जन हैं अच्छा राजू कौन भी पहुंच बोला मां कौन सब पहुंच बोला सब पहुंच गए हां अब थोड़ा कंडोल में जाना है अच्छा जाने दो तब तुम ये नहीं बात चलो ठीक दीदा अजमेर फोटो वाले तुम्हारे फोटो बिल्कुल चलो फिर ठीक है अच्छी बात।